नमस्कार दोस्तों, मैं लोकेश कारसी से। तो आज हमारे पास ये कार आई है। देख सकते हैं इस कार के सस्पेंशन से आवाज आ रही थी, तो जब चेक किया तो पता चला इसका स्टीयरिंग रैक में लगा एंड रॉड खराब है, देख सकते हैं। तो अब हम इसे रिप्लेस करने वाले हैं। ये हमने नया मंगवा लिया है, अब इसे फिट करेंगे। और अगर आपको भी आपकी कार के एंड रॉड का प्राइस जानना है तो अपनी कार का नाम कमेंट करें। अब देख सकते हैं ये फिर हो गया है और हमारा ये प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो गया है। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।